सर थोड़ा सा ये बताएं, मेरे वीडियो बनाने का आपका ये मकसद है, आपकी ये वीडियो शायद हम पहले ही बनाए। हाँ, जैसे आप 15 अगस्त को आज आए थे, तो फर्स्ट बार में 15 अगस्त को यहाँ पे आया था। 15 अगस्त को आए थे। हाँ, ये 2023 चल रही है। आप सारी परेशानी अपनी बताएं, आपको क्या क्या प्रॉब्लम थी, डॉक्टरों ने कहाँ दिखाया था? मैं सर 2 साल से अपना ट्रीटमेंट इधर उधर ले रहा था, लखनऊ में भी कराया था, फैजाबाद और आगरा। ठीक है सर। उसके बाद 6 महीने तक मैंने गाड़ी भी नहीं चलाई थी, क्योंकि डॉक्टरों ने बोल रखा था कि गाड़ी नहीं चलानी है आपको, झुकने के लिए मना कर दिया था, वजन नहीं उठाएंगे सर, ये भी बोल दिया था मेरे। सीढ़ियों में पैर ऊपर नीचे करने में बहुत आराम से चढ़ी है सीढ़ियाँ। और मैं 15 अगस्त के बाद 17 को यहाँ से वापस गया था, 3 दिन के बाद आपके यहाँ से लखनऊ गाड़ी लेके गया था मैं अपनी, जबकि पापा ने मना किया था, क्योंकि पापा आपसे लिपट के रोए थे सर। जी जी, जवान बेटा हो तो मतलब जाहिर सी बात है, बाप को तो रोने का पड़ता। और मैं लेके गया था, मैंने नहीं, डॉक्टर साहब ने बोला है गाड़ी चलाऊंगा, गाड़ी चलाओ। और मैंने एक बात बताई, पापा से ये कहा था, मैंने देखिए, मैंने यही बोला था कि बेटे को इलाज आपका कराना चाहिए, मगर ये कुदरत की सिस्टम है, आप बेटे को ले जाइए। हाँ, तो पापा आपके रोए थे। दूसरी चीज ये कि मतलब आपने इतनी जगह दिखाया, तो एक आइडिया से कितने पैसा खर्च कर दिया होगा? आइडिया से मोटा मैं आपको सर बताऊं, लगभग 1 से 1.5 के आसपास। 1 से 1.5 लाख रुपए। देखिए सर, हमारे पास ऐसी पैसा खर्च करके आते हैं, ऐसा मैं आपको बताऊं, 1 करोड़ रुपए लोग खर्च करते हैं, 1 करोड़, और वो लोग हमने ठीक किए। अच्छा सर, ये बताइए, आप आज के डेट में कोई भी वजन उठाने से या किसी भी चीज से झुकने से, नबने से, किसी चीज को हमने मना किया? आपने सब बोला, जो भी नॉर्मल जिंदगी में जो काम करना है सब करिए, सब करो। और कोई भी दिक्कत है तो ऊपर वाले के द्वारा शामिल करके ऊपर वाले को हम कहते हैं हमें, वो तो है ही है सर। ऊपर वाले को हम जो नहीं कहते कि डायरेक्ट हमें, जब तक ऊपर वाले को बुरा लग जाए, हमारे हाथ छीलते, हमारे पैर छीलते, हमारे हाथ छीलते, कोई पता नहीं है, क्योंकि अपने आप को भी डरते रहते हैं। तो सर ये बताइए, जब आपको ये नई जिंदगी ही मिली है, बिल्कुल मेरे लिए सर बहुत नई जिंदगी से भी कहीं आगे है। जी जी जी, तो आप बस ये कि हमें यही है कि आप पैसा तो देखिए, आप पहले भी खर्च करते हैं। नहीं बिल्कुल पैसे की टेंशन नहीं, आपने भी दिया जो बात है, बस ये कि आपको कभी दिल में या ऐसा करीब आ जाएगा, बस ये कि दुआ में याद रखेंगे आप, बस इतनी हमें फायदा। तो मैं ही जानता हूँ कि मैं आपको कहाँ से याद करूँगा सर। जी सही बात है। तो आपको अब कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? नहीं, अभी तो मैं समझ ली 90% आराम है मेरे पास। सेकंड बार ही आया हूँ आपके पास। और अगर 10% भी रहता है, 10% बॉडी में रहता है, 100% थोड़ा बहुत तो सर बच्चा भी ठीक नहीं ले सकता। तो आप किसी चीज को कोई रोक नहीं है, आपको दिमाग में टेंशन नहीं है। तो ये बताइए, आपके जैसे यंग है, छोटे भाई हैं या और बड़े बुजुर्ग हैं या बड़े भाई हैं, तो उन्हें आप क्या मैसेज देंगे? और तो ये मैसेज देंगे कि बेहिचक यहाँ पर आए। मैसेज यही है सर, जैसे अगर किसी को भी दिक्कत है सर, पर वो टाइम ना ले अब कि नहीं वहाँ दिखा दीजिए, एक बार आपके यहाँ आके देख ले, और हमको 100% भगवान की इच्छा होगी तो 100% यहाँ से सही होकर जाए। बिल्कुल बिल्कुल, मैं सर कोशिश ये करता हूँ कि मैं 100 में से 100 ठीक करूँ, फिर भी मैं 2 छोड़ देता हूँ, हो सकता है 2 महीना ठीक करता हूँ। अच्छा सर, थोड़ा सा ये बताएं, आप कहाँ से? हम हैं वाराणसी से आगे, बलिया जिला। बलिया जिले से। आपको क्या क्या प्रॉब्लम थी? ऐसा होता है, मैं अब क्यों पूछता हूँ आपसे, पहले नहीं पूछता था, क्योंकि जैसे आप पे ये कमेंट आया कि ऐसा है सर, आप अपने आप बताते हैं सारी बीमारी और अपने आप ये बताते हैं कि ये पेशेंट ठीक है, तो हम कैसे विश्वास करें कि पेशेंट को क्या बीमारी थी, और मतलब पेशेंट कैसे ठीक होगा? तो हमें ये लगता है कि आप अपने आप ही बोलते हैं ये फेक वीडियो है। तो इन चीजों को मैंने फिर आपके ऊपर डाला। आप अपनी बीमारी अपने आप बताएं कि आप किस प्रॉब्लम से गुजरे हैं, क्या डॉक्टर ने बताया, कहीं दिखाया या नहीं दिखाया, वो आप अपने आप बताएं। मेरे को डिस्क प्रॉब्लम था, S5 S4 L1 ऐसा 3 डिस्क में प्रॉब्लम था। करीब 19 में प्रॉब्लम आया, 2019। उसके बाद मैं वहाँ से बाहर से आया वापस यहाँ पे विवेकानंद में। अच्छा, बाहर कहाँ रहते हैं आप? जी, हम कुवैत में रहते हैं। तो विवेकानंद में जाए तो उधर MRI वगैरह कराया, तो डॉक्टर सीधा बोले कि नहीं, आपको ऑपरेशन लेना पड़ेगा। हाँ, टेंशन में आ गया। तो उसी टाइम कह रहे हैं चलिए चलिए अंदर चलिए, उन्होंने कहा नहीं, मैं ऑपरेशन करके वापस आऊँगा तो करूँगा। अच्छा, मैं किया नहीं कुछ, ऐसे ही आया, थोड़ा दवा वगैरह लिया, पेन किलर वगैरह, फिर मेरी छुट्टी खलास हो गई, वापस चला गया। फिर वहाँ पे जाके कुछ दिन ऐसे हम देखते रहते हैं साइड का कैसे इलाज करना है। वो बीच में आपका वीडियो मिला, फिर मैं उसको कंटिन्यू देखते रहा, एक के बाद एक के बाद एक। कितने टाइम तक देखा सर? वो तो हम अभी भी देखते हैं। कोई नहीं, कितने टाइम देखा था वहाँ पर, कितने क्या नहीं है वीडियो, आपका वीडियो? हाँ।
आपका वीडियो मैं कम से कम 6 महीना तक देखते रहा, नए नए वीडियो आते हैं, देखते रहते हैं। नहीं, जैसे 1 महीने पहले से देखा, 2 महीने, 3 महीने या 15 कितने दिन पहले से देखा हमारा कुवैत में? कुवैत में वो 15 दिन पहले से देखा। अच्छा, 15 दिन पहले। हाँ, तो फिर मेरे को लगा कि नहीं, मेरे को यहाँ पे चलना पड़ेगा, तो वही मैं आया तुरंत, और आने का सिर्फ 4-5 दिन बाद मैं सीधा यहाँ पे आ गया। जी जी। तो आप हमारे इलाज से खुश हैं? बहुत खुश है। सर, ऐसा तो नहीं लगता कि जैसे हम यहाँ के पैसे से ठग गए या कोई हो गया, ऐसा तो नहीं लगता? ये चीज मैं देखिए आज बता रहा हूँ आपको, आप अगर 1 महीने भी अगर किसी वजह से हमारे पास आइए, ये आए 2 महीने भी आए, 3 महीने में भी आए, अगर 6 महीने में भी हमारे पास आते हैं कि सर मेरे घुटने में दर्द होगा, आप यकीन मानना फ्री कॉस्ट ट्रीटमेंट देंगे। दूसरी चीज ये आज का दिन है ना, लास्ट वाला दिन भी वही होगा, सेम टू सेम। हमारे कोई भी डिफरेंस नहीं हुआ कि हमने ज्यादा देर बिठा लें कि हमारे ये पुराने पेशेंट हो गए या ये कोई, सेम टू सेम वही कंडीशन देंगे, क्योंकि ये हमारे पहले पेशेंट है, ये मान लीजिए। उस दिन ऐसे ट्रीटमेंट देंगे कि आज ही आएंगे, हमारा ये सिस्टम है सर। ठीक है सर, और लोग आ सकते हैं वैसे? बिल्कुल, हम तो यही कहेंगे, जो भी देख रहे हैं, हमारे भी मित्रगण देख रहे हैं, जिसको जो ऐसी प्रॉब्लम है इस तरह की, तो बेहिचक आए यहाँ पे। आप डॉक्टर शेरवानी आप सर्च करेंगे, उसमें जाएंगे तो उसमें टेलीफोन नंबर वगैरह सब कुछ दिया है, लोकेशन भी दिया हुआ है। आप बेहिचक यहाँ पे आएँ और बराबर अपना इलाज करवाएं। थोड़ा सा मैं बताऊं, मेरे ध्यान से उतर गया था, इनके एक रॉड पड़ी हुई है पैर में, एक्सीडेंट हुआ था क्या? हाँ, बाइक से। तो ये वाला पैर बाइक से गिरे थे, तो ये वाले पैर की क्या नाम है आराम से हम देते हैं, जबकि अगर ये वहां से आए होंगे तो इनके दिमाग में होगा कि इससे मैं छिड़वाऊंगा नहीं, मगर फिर भी हमने छिड़ा। तो ये बताइए, अब ये जो आप इसकी कंप्लेंट कर रहे हैं, कंप्लेंट दूर होगी नहीं हुई? नहीं, अभी तो थोड़ा दूर लग रहा है। दूर लग रहा है? बॉडी हल्की हुई पहले से कुछ? अब बॉडी बहुत हल्की हो गई है। हल्की हो गई? अब अच्छा लगा आपको? जी बिल्कुल अच्छा लगा। आपको खुश रहे, ठीक है। ठीक।